हेलो दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं टेक वाला ज्ञान यूट्यूब चैनल में। आपको मैं सिखाने वाला हूं आज MC4 कनेक्टर कैसे बनाते हैं। MC4 कनेक्टर बनाने के लिए चाहिए सबसे पहले एक कटर आपको, जो कि ऐसा होना चाहिए, और चाहिए आपको क्रिम्पिंग टूल, जो कि ऐसा होता है। ये MC4 क्रिम्पिंग टूल है, लगभग 1000 रुपये का मिल जाता है आपको मार्केट में। ये ऐसा होता है। ये 6 स्क्वायर mm वायर, 4 स्क्वायर mm वायर, 2.5 स्क्वायर mm वायर के लिए होता है। और आपको जब MC4 कनेक्टर बनाते हैं तो लगभग 4 स्क्वायर mm का वायर कम से कम लगाना ही चाहिए। तो हम लेंगे 4 स्क्वायर mm का वायर। ये AC वायर है, mm का AC वायर। ये कैसा है, अभी हम इसको, और हमें चाहिए होगा MC4 कनेक्टर। ये MC4 कनेक्टर है हमारा, और इसकी पिन चाहिए होगी। आपको हम दिखा देते हैं कौन सी पिन माइनस होती है, कौन सी पिन प्लस। ये वायर को कुछ इस प्रकार छील लेते हैं। यदि आपको प्लस वाला बनाना है तो ये मोटी वाली पिन लेनी होगी। ये वाला हमारा प्लस पिन होता है। जब प्लस वाला बनाएंगे हम, माइनस के अंदर जो जाता है, तो इस वाले को लेंगे। देखिए, पहले कटर से कुछ इस प्रकार प्रेस कर लें, फिर क्रिम्पर से कुछ इस प्रकार दबा देना। फिर ये हमारा प्लस वाला होता है। ये देखिए, ये मोटा वाला जो होता है ये प्लस के अंदर जाता है। कुछ इस प्रकार घुसेड़ना। ये मोटा वाला होता है, इसको ध्यान में रखना है, ये कभी गलत नहीं घुसना चाहिए। ये प्लस वाला जो होता है, मोटा वाला जो होता है, ये प्लस में जाता है। इसी प्रकार कुछ माइनस वाला भी हमें बना लेना। वायर को छील कर इसको अंदर डालना, और फिर कटर से प्रेस करना। इसके बाद क्रिम्पर से दबा देना। क्रिम्पर से दबाने के बाद ये जो है हमारा खिसता नहीं। ये देखिए कितना मजबूत हो चुका है। ये देखिए, और माइनस वाला जो होता है पतला वाला, ये माइनस के अंदर आता है। ये देखिए, जब तक ये पट से आवाज नहीं आती है तब तक इसको टाइट नहीं करना। ये देखिए, हमारा MC4 कनेक्टर बन के तैयार है। देखिए इस प्रकार, इसको हम सोलर में लगाते हैं। तो आपको वीडियो कैसा लगा दोस्तों, कमेंट में बताइए, लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, और ऐसे ही टेक रिलेटेड वीडियो के लिए हमारा चैनल टेक वाला ज्ञान को सब्सक्राइब करिए।